सारे भाई है ना, राम राम भाई। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल रावल डेयरी फार्म पे। आज एक दूसरे ब्यात की जोटी बिक्री के लिए है। 1 महीने की ब्याई है, 11 किलो दूध है, नीचे फीमेल काफ है और आप सींगों की बनावट देख सकते हो, पूंछ कटी हुई है और नीचे फीमेल काफ। 1 महीने की ब्याई। आते वक्त थोड़ा गाड़ी में अभी आई है, आते वक्त थोड़ा बच्चा लग गया था, इसलिए थनों में दूध उतार रखा है और पूंछ कटी हुई है थोड़ी। हाइट लेंथ आप चेक कर सकते हो वीडियो में, थोड़ा माथे पे वाइट निशान भी है। हाइट लेंथ आप देख सकते हो, दार चौड़ाई की बहुत ही अच्छी, बहुत ही शानदार झोटी है। दूसरे ब्यात की 1 महीने की ब्याई है, 11 किलो दूध है, मौके पे तैयार। थनों की बनावट आप देख सकते हो, बहुत ही शानदार झोटी है, नीचे फीमेल काफ है। एड्रेस बता दूं, गांव जलमाना, जिला पानीपत, हरियाणा। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।